अच्छा भाई, सब ध्यान से सुनो। जिनका रूम बुक है मेरे साथ में चलो, जिनका अपना घर है उनके पास 2 दिन और है, और हम 2 दिन बाद मिलेंगे। ठीक है, चलो ध्यान रखना। अब चलो। ये यांग ने मुझे साथ चलने को कहा है। ओह ठीक है। ठीक है, अब चलते हैं, चलो चलो। तुम्हारा इंटरव्यू भी था ना? हाँ था, पर मैंने उन्हें बोल दिया है, अभी वक्त नहीं है। चलो घर चले। वापस वहीं। यांग, अच्छा सुनो ना, मेरे पेपर्स में मदद चाहिए, फिर मुझे जाना है। हो जाएगी। मैं भी हूँ यहाँ पर। यिंगो, कहाँ जाना है तुम्हें? वापस घर जाना है, शाओडोंग ने बुलाया है। वापस जा रहे हो? क्यों, क्या हो गया? कुछ हुआ है क्या? ज्यादा मत सोचो, बस ऐसे ही जाना है। अगर जा आप सभी का इस इवेंट में स्वागत है। आज की कॉन्फ्रेंस शुरू करते हैं। अब हम अपने सवाल पूछ सकते हैं। स्नूकर चाइना ओपन प्रेस कॉन्फ्रेंस। तुम काफी सालों बाद लौटे हो। क्या तुम्हें नए प्लेयर्स के साथ अजीब लगा खेलकर, या थोड़ा डर लगा? एक आखिरी सवाल बाकी है। मशहूर होने के नाते आपको अपनी इमेज सही रखनी होती है और रिलेशनशिप भी छिपा कर रखने होते हैं। दोनों में से क्या बड़ी प्रॉब्लम है? जियांग येंग और मैंग शाओडोंग की अगर बात करें, दोनों पहले से ही मशहूर हैं। दोनों की ही गर्लफ्रेंड्स नहीं हैं, जिसकी पहले से ही बहुत चर्चा होती है। तो क्या आप भी बिना गर्लफ्रेंड वाले मशहूर प्लेयर बनना चाहेंगे? यहाँ आने के बाद आप कुछ अलग हैं। क्या आप अपनी रिलेशनशिप के बारे में हमें बताना चाहेंगे? हाँ, क्या आप बताएंगे? हाँ, हम सब जानना चाहते हैं, बताइए हमें। बताइए। मुझे जियांग येंग और मेंग शेडोंग का तो पता नहीं कि उनका क्या है। मैं बस इतना कहना चाहूंगा कि मैं सिंगल नहीं हूँ। सिंगल नहीं है? कौन है आपकी जिंदगी में आखिर? कब से है? हम जानना चाहते हैं। बताइए तो। मैं बस इतना कहना चाहूंगा कि मैं सिंगल नहीं हूँ। कैसा लगा ये? अरे तुम कब आए? रुको जरा, मैंने अभी शावर नहीं लिया, मुझसे बदबू आ रही होगी, लंबे सफर से आई हूँ। कुछ नहीं होता, मैं ले चुका हूँ शावर। नहीं, जाने दो मुझे, मैं शावर लेकर आती हूँ। मैं बहुत जल्दी आ जाऊंगी। मैंने सब कुछ ठीक कर दिया है, थोड़ी देर आराम कर लो, मुझे अभी कुछ काम है। अभी अभी तो आए हो तो तुम आराम कर लो ना। कब से इंतजार था तुम्हारा। 1 मिनट रुको।
क्या चल रहा है? मेरा तुम्हें किस करने का बहुत मन था। तुम्हें चढ़ गई? वैसे मुझे इतनी जल्दी चढ़ती नहीं है, तुम चिंता मत करो। वहां देखो। क्या दोबारा कुछ खिलाना चाहते हो? हाँ, रुको जरा। दो आइसक्रीम देना प्लीज। ये लो, तुम दोनों के लिए आइसक्रीम लाया हूं। तुम मुझे इस उम्र में भी आइसक्रीम खिला रहे हो क्या? तुम्हें पता है, जब ये छोटा था तो अपने भाई को घुमाने लेकर जाता था। अगर भाई कोई शैतानी करता तो ये 3 चीज़ें करता: डराता, मारता और उसे कुछ खिलाता। और शायद ये तुम्हारे साथ बस तीसरी चीज़ करता है। ये तुमने सही कहा। ये सबको खिलाने पिलाने में लगा रहता है। मुझे भी इसने ऐसे ही पटाया। तुम बे सिटी से हो, तुम्हें तो ये बहुत अच्छे से खिलाएगा, है ना? क्या देख रहे हाँ, हो? पर इसके जैसा कोई नहीं है। यहाँ पर आसपास भी ऐसा कोई नहीं है। ये इसके जैसा इकलौता है। जली क्या? किस्मत वाले हो। लिन, आज रात तक सब तुम्हारे नाम पर। सुबह तक सब मेरे नाम पर। सुनो सब, सुबह तक सब लिन की तरफ से है। आज तो मजा आ गया। मुझे 100 मिले। 100 मिले? ये पहले कभी नहीं मिले। और ये बियर भी। जरा रुकना। आज तो मेरी किस्मत ही चमक गई। आज का दिन मेरे लिए लकी है। इससे अच्छा क्या ही होगा, पता नहीं अब और क्या अच्छा होगा। हे, एंजॉय। थैंक यू, मजेदार। अरे मजा आ गया। ये आइसक्रीम बहुत अच्छी है। ये यांग, मैं ये नहीं देख सकता। आए। ये लो तुम्हारा जूस। मैं वापस हेल्सिन जा रहा हूँ, लेकिन तुम्हारा फाइनल देखने आऊँगा। फाइनल्स? तुम्हें मुझ पर इतना ज्यादा भरोसा है? पूरा यकीन है, इस बार तुम ही जीतने वाली हो। अच्छा, क्या सच में? मुझ पर इतना दबाव मत बनाओ। ठीक है, नहीं बनाऊंगा।
भाइयों और बहनों, हमारा आज का खेल वुमेन्स 9 बॉल ओपन शुरू हो रहा है। सबसे पहले यिनगुओ का स्वागत है। पिछले साल इसी खेल में उन्होंने कई अच्छे प्लेयर्स को आसानी से हरा दिया था और दूसरे नंबर पर आई थीं। इन पर सबकी नजरें हैं और इस साल फिर से ये धूम मचा रही हैं। वर्ल्ड में टॉप 5 में आती हैं ये। इस उम्र में खेलने वाली चाइना की सबसे मशहूर प्लेयर्स में से एक हैं ये। और दूसरी प्लेयर है एशली, जो 2 चैंपियनशिप जीत चुकी है और 3 बार दूसरे नंबर पर आई है। ये इनका घरेलू मैदान है। एशली पहला राउंड जीत चुकी हैं। एशली आज बहुत ही अच्छा खेल रही है और अब ये है 9th राउंड और यही शुरू करेंगी। एशले यहाँ बहुत मशहूर है, ये इसके लिए फायदे की बात है। यिनगुओ कितनी शांत है ना। अगर मैं होता तो अब तक पूरी तरह बिखर गया होता। वो बिल्कुल भी इमोशनल नहीं होती और यही उसकी सबसे बड़ी ताकत है। 8 और 8 का स्कोर। कहां से कहां आ गई। यिनगुओ ने गेम ही पलट दिया। कमाल हो गया। तुम ये फाइनल राउंड नहीं देखना चाहते? खेल उसके हाथ में है, उसे कोई नहीं रोक सकता। वही जीतेगी, देखना। यांग तो गुओ से भी ज्यादा शांत है। वो आखिरी राउंड भी नहीं देख रहा। ऐसा नहीं है, वो घबरा गया इसलिए चला गया। देखो उसे। चलो देखते हैं। जीत गई। बधाई हो, तुमने बहुत अच्छा खेला। थैंक यू। 9 और 8 चाइना से यिनगुओ की जीत हुई। शानदार! यिनगुओ जीत गई। उसने कोई भी बॉल मिस नहीं की और वो जीत गई। ठीक है। तुम्हें अपनी गर्लफ्रेंड की फिक्र थी क्या? नहीं, मुझे पहले से पता था ये गेम वही जीतने वाली है। और हाँ, आगे की रैंकिंग में सबसे ऊपर वही आने वाली है। बधाई हो। सब देख रहे हैं। पहली बार वो अपने फैंस के बीच में बैठा हुआ है, तो आज बहुत मजा आने वाला है। मजा? लेकिन तुमने तो कहा था कि तुम दोनों का कोई रिश्ता नहीं है। उस वक्त हमारा कोई रिश्ता नहीं था। बेरी बहुत मजाक किया है। बेरी ने एक और पोस्ट किया। पिछले साल के एक गेम की वीडियो देखिए जरा। इस वीडियो में आप सभी को एक बात का पता चलने वाला है। ओह नो, सब सामने आ जाएगा। हमारे बीच 2 चाइनीज प्लेयर्स मौजूद है। लगता है इसे देखकर उन्हें मजा आने वाला है। इस वीडियो में हम लिन को देख सकते हैं। सबको पता चल गया, बस इतना ही काफी था। किसे पता था कि ये वीडियो भी दिखाई जाएगी? हमें पता है जो लड़के इस वीडियो में हैं, वो आज गेम खेल रही है। उनका मैच शुरू होने जा रहा है। एक दिन पहले ही हमने देखा इन्होंने गेम को कैसे पलट दिया था। इन्होंने पिछले साल की चैंपियन को भी आसानी से हरा दिया था। तुम कैमरा पर हो। लिन, तुम पिछले साल यहाँ किसके लिए आए थे? मैं फिर पूछता हूँ, किसके लिए? मैं सवाल फिर से पूछती हूँ,
आज किसके लिए आए हो तुम? लिन, तुमने तो दिल तोड़ दिया हमारा। तुम कितने मशहूर प्लेयर बन गए हो और अभी तक सिंगल हो। अजीब बात है। आह, ये सुनकर दिल टूट गया। अब सच बता भी दो सबको, ये सब तुम्हें छोड़ने वाले नहीं हैं। अगर तुमने नहीं बताया तो सब तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगे। सच कहूं तो आज सबकी नजरें तुम पर ही हैं। हाँ, तुम हमें छोड़कर चले गए थे। अब तुम्हें हम सबको खुश करना होगा। बोल दो, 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 बोल दो। वेल, अब मैं क्या ही कहूँ। ये बहुत प्यारी है और मैं सारी जिंदगी इनके प्यार का इंतज़ार कर सकता हूँ। मुझे कोई जल्दी नहीं है। मुझे बिल्कुल भी जल्दी नहीं है। क्या हुआ है? चैनान भी गया और डोंगसन सिटी के प्लेयर्स भी। गेम हो गया तुम्हारा? हाँ, वो हो गया। मैं फाइनल में आ गई। तुम पहुंच गए? तुम बताओगे मुझे सब क्यों चले गए? हाँ, मिस्टर ही अब नहीं रहे। मैं फ्लाइट में हूं। तुम अपने गेम पर ध्यान दो। थोड़ी ही देर में फ्लाइट उड़ने वाली है। चाइना में मिलेंगे अब। जेडोंग कहाँ है? उसे मैंने भेज दिया। कहाँ पर? हमारे रिश्तेदार के साथ। उनका कोई बच्चा नहीं है तो वो ले गए। आज से उन्होंने यूडोंग को गोद ले लिया है। क्या कहा? अब वो हमेशा उनके पास ही रहेगा? हाँ, लेकिन मैं उसे अब आगे नहीं पाल सकता। वो खुश भी है और इस उम्र में उसे पेरेंट्स का बहुत प्यार चाहिए, वरना बिगड़ भी सकता है। अरे लेकिन मिसेस ही और मैं यूडोंग को संभाल रहे थे ना। क्या आप उसे जिंदगी भर पाल सकेंगे? हाँ, क्यों नहीं। मैं तुम सबको संभाल लूंगा। तुम मुझे समझते क्या हो? अरे भाई, तुम तो बहुत जिद्दी निकले। इतना बड़ा फैसला लेने से पहले तुमने हमसे पूछा तक नहीं। तुम अभी बच्चे हो, तुम्हें लगता है तुम सब कर सकते हो। सीखना चाहते हो तुम? क्या नाम है तुम्हारा? लिन ये यांग। लिन ये यांग। हाँ, बहुत ही प्यारा है। यांग, मिस्टर हे तुमसे नाराज नहीं थे। रुको जरा। तुम ठीक से सोई नहीं।
पहले तो नींद आ गई थी, फिर बाद में दिमाग इधर उधर घूमने लगा। उसके बाद मुझे नींद नहीं आई। मुझे भी। हम डोंगसन सिटी वाले मिस्टर ही को अपना गुरु और पिता मानते थे। कल रात मैंने अपने सीनियर से बात की थी। डोंगसन सिटी बहुत परेशान है कल से। ठीक है। विमेन 9 बॉल फाइनल पहले शुरू होगा। चलिए मिलकर हमारे प्लेयर्स का स्वागत करें। ओके, चलो। ये वो आखिरी शॉट होगा जो बता देगा कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा। इस फाइनल मैच में मुझे लगता है मैं प्लेयर से भी ज्यादा नर्वस हूँ अब। शानदार। कॉन्ग्रेचुलेशंस। थैंक यू। लेडीज एंड जेंटलमैन, इस साल की हमारी 9 बॉल चैंपियन है यिनगुओ चाइना से। Congratulations to Yingo। सब यहाँ आ चुके हैं। अगर मेरे लायक कोई भी काम हो तो बता देना। बहुत किया है तुमने। शुरू होने वाली है। मैं अंदर जाता हूँ। मिसेस ही ने मुझसे कहा था आपको बताने के लिए। मिस्टर ही की आखिरी इच्छा थी कि उनका जो आखिरी स्टूडेंट है लिन ये यांग डोंगसन सिटी को संभाले। मैं और लिन ये यांग दोनों इसे स्वीकार कर रहे हैं। तो आज से डोंगसन सिटी का नया हेड होगा लिन ये यांग। सर दुख रहा है। आराम चाहिए। तो फिर सो जाओ। मैंने कल रात को ही इस क्लब को संभालने का फैसला लिया। मैं तुम्हारे पास ना आ सकूं। ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हें बुलाना चाहती हूँ, पर मैं तो वहां आ सकती हूँ ना। हाँ, पर मुझे ऐसे मौकों पर कुछ बोलना नहीं आता। मेरे पास शब्द नहीं होते। मैं बस अभी होना बाकी है।
अब मैं चलती हूँ। ठीक है। रात के 1 बज गए, तो आज बस इतना ही। और हाँ, खाने की रेट्स को लेकर अगले होने वाले ट्रेनिंग प्लान्स में ये सब चीज़ें कल करेंगे। अब आप सभी जाए और आराम करें। अब हम सब लोग कल सुबह मिलते हैं। थोड़ा धीरे चलना होगा। ये यांग अभी अभी आया है, उसे हमें वक्त देना होगा ये सब जानने के लिए। सब कुछ आज ही नहीं हो सकता, लेकिन इसको ये फाइल्स देखनी होंगी। जियांग यांग हॉस्पिटल में है, बहुत सारी फाइल्स पर साइन होने हैं, काम ज्यादा है, तुम्हें सब पढ़ना होगा। हो जाएगा, बस इतना ही। इन सब फाइल्स को पढ़कर बात करेंगे। मीटिंग खत्म हुई। ओके ठीक है, तुम सब आराम करो अब। हाँ, ओके, कल जल्दी आना। देखो, जब यहाँ पर काम हुआ तो जियांग यांग ने यहाँ पर पेंट नहीं करवाया, क्योंकि यहाँ पर हमारे नाम लिखे हुए हैं, हम सबके। दिन के समय में अच्छे से दिखेंगे। तुम्हें किसने बुलाया? वो वे, उसने मुझसे कहा कि कोई मीटिंग है और वापस आने को कहा। हद है, पहले क्यों नहीं बताया मुझे? पेट्रोल बहुत महंगा है। क्या वो बिजी है? फ्री होकर मुझसे बात करना। मैंने सुना तुम सब मैच के लिए जा रही हो। लिनन ने बताया, वो कोचिंग टीम से है, उन्हें सब पहले ही पता रहता है। हाँ, आज मंडे है, डिनर करना सही रहेगा मेरे जाने से पहले, लेकिन पर अभी तुम पर काफी दबाव है, मैं और दबाव नहीं बनाना चाहती। मेरे आने के बाद ही प्लान करते हैं, 2 हफ्ते बाद। विश्वास नहीं होता कि उसने ऐसा कहा है। वो मेहनत से ऊपर कुछ भी नहीं मानता। ये तो कुछ भी नहीं है, पता है भाई, तो छुपा रुस्तम है। मुझे तो ये बात पता भी नहीं थी कि उसकी कोई गर्लफ्रेंड भी रही होगी, पर तुम्हें ये राज पता था। ये यांग, तुम्हें दूसरों से बात करना सीखना पड़ेगा। बहस करना बंद करो, आराम से बात करो, सब्र के साथ। हमारे इस समाज को सीखो, ये सब होता रहता है। जिस दिन अपने पेरेंट्स को खोया, मैं उस दिन बिल्कुल नहीं रोया। पता नहीं क्यों, मैं बस आंसू नहीं बहाना चाहता था। और छोटा भाई बहुत ज्यादा रोया था, और इसी वजह से सबको मुझसे शिकायत थी। आज जब तुमने मुझे देखा, तुम्हें कुछ अजीब लगा क्या?
और आज मैंने भी देखा वहाँ पर सब लोग रो रहे थे, हाथ मिलाते हुए, पर सिवाय तुम्हारे। हाँ, मेरे सिवा सब उनका प्यारा स्टूडेंट। तुमने भी देखा और सबने देखा। अपने बताऊं तो मैं बहुत दुखी था, और साफ साफ कहूं तो मुझे कुछ महसूस नहीं हुआ। नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता। नहीं, मेरी मॉम इन सब पर बहुत ध्यान रखती हैं, उनके लिए मायने रखता है। उन्होंने ऐसा कुछ नहीं बताया। सो जाओ अब, जल्दी मिलते हैं। ओके। गुड नाइट। बैठो यहाँ, बैठो। मुझे लगता है तुम थोड़ा खर्चा बढ़ा दोगे। हाँ देखो, 30 प्लेयर्स बहुत ज़्यादा हैं। हमारे तो बस 3 प्लेयर्स स्नूकर को वर्ल्ड रैंकिंग पे ले आए हैं। 30 प्लेयर्स को वहाँ भेजना, पैसा बर्बाद करना है। सही कहा। अगर आपने उस वक्त भी ऐसा ही सोचा होता तो आज क्लब आगे बढ़ पाता? बोलिए। शुरू में हमारे क्लब से कोई भी मशहूर नहीं था। इससे बुरा मेरे कोच को 60 की उम्र में 2 अच्छे प्लेयर्स मिले थे। देर आए लेकिन दुरुस्त आए। वो अक्सर कहा करते थे कि टैलेंट के ऊपर खूब खर्चा करना चाहिए। चलो कॉन्टेस्ट की बात करते हैं। यांग, पता है तुम बहुत अच्छा सोचते हो, अपने कोच जैसा, पर लगता है कि पहले हमें अपने क्लब पर ध्यान देना चाहिए। हाँ, सही कहा आपने। हमारा क्लब सबसे पहले आता है और ये इवेंट होस्ट करना हमारा फ़ायदा ही करेगा। और जब ये सब लोगों तक पहुंचेगा तब हमारी अलग पहचान बन जाएगी। मेरी उम्र हो गई, मुझे अब पहचान से क्या। अरे तुम्हारे कोच भी हैं, यहीं पर रहते हैं। उनकी नज़रों से बचकर। शायद अजीब लगे, पर हमारे प्लेयर्स के बारे में भी सोचो। स्नूकर्स को भी भूल जाओ। हमारे क्लब से वुमेन्स 9 बॉल में बहुत सारी लड़कियां खेलती है। हमें गर्व है, पर यह बात सब लोग नहीं जानते और कुछ जानना ही नहीं चाहते प्लेयर्स के बारे में। मुझे ये सही लगता है कि हमारे प्लेयर्स को खेलते हुए कोई नहीं पहचानता है, और मैं चाहता हूँ कि जब भी हमारे प्लेयर्स खेलें तो स्टेडियम पूरा का पूरा भरा हुआ हो, सब लोग हमारे प्लेयर्स को जानते हों। जैसा अब है वैसा नहीं। बहुत से खेलों में जनता कम होती है और कोच ज़्यादा बैठे हुए होते हैं। ये खेल मशहूर नहीं है। हाँ, ये ओलंपिक में नहीं है,
एशियाई खेलों में भी नहीं है। हाँ, सही कहा आपने। यांग, तो तुम बताओ, तुम क्या सोचते हो? सीधी बात करते हैं। ओके, क्या चल रहा है? कुछ सुनाई दिया? शायद से वो कह रहे हैं कि ये यांग के काम करने का तरीका थोड़ा अलग है और ये यांग उन सबको समझाने की कोशिश कर रहा है। 1896 में सबसे पहले ओलंपिक गेम्स हुए थे और 1988 में टेबल टेनिस को ओलंपिक गेम्स में शामिल किया गया। कुछ खेलों को देर से मौका मिलता है। अब बिलियर्ड्स की तरफ से लोग एप्लीकेशन लगा रहे हैं। जिनगुओ, लाओ मैं फ्रूट काट दूं। अब नहीं, रहने दो। पूरा नाम नहीं, बस गुओ कहो। तुम जानते भी हो ये किसकी गर्लफ्रेंड है? मुझे मत बोलो, किसको पता था कि उसकी गर्लफ्रेंड भी होगी? क्या कहा तुमने? क्या चल रहा है? आराम से जाओ सब। बड़ी जल्दी तुम्हारी दोस्ती हो गई। तुम इतनी मशहूर हो तो हमारे लिए काम करोगी? ऐसा है तो तुम्हें उनसे पूछना चाहिए। वो अभी अभी वर्ल्ड चैंपियन बनी है। सच बताऊं तो मुझे वो बहुत पसंद है और वो वर्ल्ड चैंपियन भी हैं और अपना गोल्ड मेडल रखकर यहाँ प्रैक्टिस कर रही हैं और मैं दूसरे नंबर पर रही। आराम से बैठी हूँ, मौसम के मज़े ले रही हूँ, चाय पी रही हूँ। सबसे अच्छे प्लेयर्स भी हमेशा नहीं जीत पाते। दूसरा नंबर, वर्ल्ड में दूसरा नंबर लाना बहुत अच्छा है। सुबह जल्दी उठ गया तो खिड़की खोलने का टाइम नहीं मिला। मुझे तो लगता है तुम्हारे सारे रूम्स एक जैसे ही हैं। मेरी याद आई थी। बहुत ज़्यादा आई। मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ। वो मेरे डैड तुमसे मिलना नहीं चाहते थे, पर उन्होंने सीधे सीधे नहीं कहा, वरना दादी नाराज़ हो जाती। उन्होंने कहा कि अभी तो तुम मिले हो, इतनी जल्दी क्या है हमसे मिलने की। अजीब है। लेकिन मेरे मैच के बीच में उनका फ़ोन आया था और उन्होंने तुम्हारा जिक्र किया। मैंने नहीं किया, उन्होंने शुरू किया। वो बोले कि तुम जो भी कर रहे हो वो बहुत मुश्किल काम है, बहुत कम लोग ही कर पाते हैं और ये तुमने कर दिखाया है। उन्होंने तुम्हारी तारीफ की। उन्हें लगता है तुम अच्छे हो, बहुत अच्छे, और डोंगसन सिटी सही हाथों में आ गई। तो लगता है वो मान ही जाएंगे। सही कहा ना? उन्होंने पूछा कि तुम कब फ्री हो, वो तुमसे बात करना चाहते हैं। सुनकर अच्छा लगा। बाद में सोचूंगा कि तुम्हारे डैड से क्या बात करनी है। मैं एक बात और भी है। क्या बात है? वो मैं वो मैं मतलब कि मेरे पीरियड्स मिस हो गए हैं। तो शिन्यांग वाले मैच के बाद वहाँ पर सब लोग नए टूर्नामेंट के बारे में बात कर रहे थे, पर मेरा दिमाग कहीं और था।
कोई बात नहीं, कभी कभी होता है। मैं हूं ना, हमेशा तुम्हारे साथ। खैर जो भी हो, हमें कंफर्म करना होगा। हमें अभी के अभी हॉस्पिटल जाना चाहिए। अभी हॉस्पिटल तक बात नहीं कही, हम पहले घर पर ही टेस्ट कर लेते हैं। घर पर ही टेस्ट करना सही रहेगा। हाँ, मैं लाता हूँ, तुम रुको, जल्दी आ जाऊंगा।